दादा चाय पीते समय एक ट्रेन तेज रफ्तार से आकर दादा को तालाब में गिरा कर चली गई। गांव के लोग खाना खा रहे थे। ये दृश्य देखकर वे दौड़ते हुए आए और दादा को पकड़कर बाहर निकाला। दादा बहुत गुस्से में आ गए। उन्होंने रेल पटरी पर एक पौधा लगाया और उसे पानी दिया। पौधा बड़ा पेड़ बन गया, लेकिन तभी ट्रेन फिर आई और उस पेड़ को तोड़कर निकल गई। दादा देखकर हैरान हो गए। गुस्से में दादा बहुत सारी ईंटें ले आए और रेल पटरी पर एक दीवार बना दी, लेकिन ट्रेन फिर आती है और उस दीवार को भी तोड़कर चली जाती है।